क्या आपने कभी सोचा है कि दलदल में क्या छिपा हो सकता है? आज हम आपको दिखाएंगे दलदल की रहस्यमय दुनिया। हमेशा कीचड़ और पानी से ढके रहते हैं, लेकिन इनके नीचे एक पूरी दुनिया बसी होती है। अजीब जीव, दुर्लभ पौधे और अद्भुत इकोसिस्टम। यहाँ की इकोलॉजी बेहद खास होती है। उम्मीद है आपने कुछ नया सीखा। अगर आपको यह पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब करें।